Good morning, dear students. तो dear students, we all know that कि we are reading a poem. कौन सी poem? The Trains. ठीक है, तो आज हम इसकी रीडिंग करेंगे, अच्छे से सुनिएगा. Over the mountains, over the plains, over the rivers, here come the trains. Over the mountains, over the plains, over the rivers, हेयर कम द ट्रेन्स. ठीक है, चलिए एक बार और रीडिंग करते हैं बिल्कुल आराम से. ओवर द माउंटेन्स, ओवर द प्लेन्स, ओवर द रिवर्स, हेयर कम द ट्रेन्स. ठीक है, तो कुछ वर्ड्स हैं. माउंटेन्स, प्लेन्स, ये वर्ड क्या है? प्लेन्स. रिवर्स, रिवर्स, नदियाँ. ठीक है, इनकी इमेजेस भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शो करूँगा. दिस वीडियो इज़ ऑल अबाउट योर रीडिंग प्रैक्टिस. इससे आपको सिर्फ रीडिंग प्रैक्टिस करनी है. चलिए एक बार और, वंस मोर. ओवर द माउंटेन्स, ओवर द प्लेन्स, ओवर द रिवर्स, हेयर कम द ट्रेन्स. ये ट्रेन्स, ये प्लेन्स, ये माउंटेन्स. ओके, ऑल द बेस्ट. नेक्स्ट स्टैंजा थोड़ी ही देर में.